हेलो, वेलकम टू आवर एनवायरनमेंट द हिंदू न्यूज कवरेज सेशन। सो टुडे वी आर गोइंग टू कवर ऑल द एनवायरनमेंट रिलेटेड न्यूज फ्रॉम 20th of June टू द 30th of June। सो फर्स्ट न्यूज ये थी कि वाइल्ड एनिमल्स इन अर्बन क्लस्टर बिकॉज ऑफ द COVID-19 इशू, जो भी लॉकडाउन चल रहा है तो उसके वजह से यहाँ पे डिफरेंट अर्बन क्लस्टर्स है, तो वहां पे डिफरेंट एनिमल्स का प्रेजेंस यहाँ पे दिख रहा है due to the reduction in traffic in different areas. So similarly, in the Bosporus marine routes during the lockdown in Istanbul has resulted in dolphin increasingly being sighted near the shores of Istanbul. And similarly, in the Ganga basin also, the Ganga became less polluted due to the decrease of industrial and human waste during lockdown. So the Ganges dolphin, gharials, which is the fish-eating crocodile, have been sighted in larger numbers. Okay, so similar for the माउंटेन गोरिलास, जिसमें ऑलमोस्ट सिमिलर सम ऑफ द डीएनए ह्यूमंस के कंपैरिजन में अगर हम देखे जाए तो दे आर ऑलरेडी एंडेंजर्ड ड्यू टू द हैबिटेट लॉस, पोचिंग एंड डिसीजेस। सो एंड ओनली 900 माउंटेन गोरिलास रिमेन इन द माउंटेन्स ऑफ सेंट्रल अफ्रीका। सो दैट वॉज द न्यूज। सो देखो, न्यूज में इंपॉर्टेंट जो भी एरियाज मेंशन थे तो मे बी उस पर कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं, लाइक द बॉस्पोरस स्ट्रेट। सो एग्जैक्टली वेयर इज द बॉस्पोरस स्ट्रेट? सो इट लाइज बिटवीन द यस वेस्ट एशिया एंड यूरोप का जो पार्ट है, मीन्स यूरोपियन कॉन्टिनेंट एंड वेस्ट एशिया का जो एंड पार्ट है, जहाँ पे तुर्की आता है। सो वहां पे ये स्ट्रेट अवेलेबल है। सो टू व्हाट इज एग्जैक्टली द स्ट्रेट? द स्ट्रेट मीन्स द यस विच इज द कनेक्टिंग नैरो पार्ट ऑफ वाटर बॉडी विच कनेक्ट द लार्ज टू लार्ज पार्ट ऑफ द वॉटर बॉडीज। ओके, सो टू लार्ज पार्ट ऑफ द वॉटर बॉडीज आर द फर्स्ट इज द ब्लैक सी एंड सेकेंड इज द सी ऑफ मरमरा, विच इज द पार्ट ऑफ द एजियन सी, एंड एजियन सी इज द पार्ट ऑफ द यस मेडिटेरियन सी। सो एग्जैक्टली अगर आप देखोगे तो ये पार्ट में बॉस्पोरस स्ट्रेट है। सो ये बॉस्पोरस स्ट्रेट का अगर लोकेशन देखोगे तो उसके ही पास एक इस्तांबुल एक पार्ट है। सो इस्तांबुल भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। सो बॉस्पोरस आल्सो नोन एज द स्ट्रेट ऑफ इस्तांबुल, दैट्स व्हाई बॉस्पोरस इज आल्सो नोन एज स्ट्रेट ऑफ इस्तांबुल, एंड इट इज अ नैरो नेचुरल स्ट्रेट एंड इंटरनेशनल सिग्निफिकेंट वाटरवे लोकेटेड इन द नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ द तुर्की। ओके, सो इट्स आल्सो नोन एज द कनेक्टिंग पार्ट टू द European continent. So it forms the parts of the continent boundary between Europe and Asia, and it divides Turkey by separating Anatolia from the Thrace. ठीक है, so ये कुछ Anatolia का part है and यहाँ पे Thrace का part है. So उसको ये exactly divide करता है. So Bosporus connects the Black Sea with the Sea of Marmara and by an extension via Dardanelles and in the Aegean Sea and Mediterranean Sea. So यहाँ पे अगर आप देखोगे तो Black Sea को Bosporus से connect होते हैं यहाँ पे Sea of Marmara, and Sea of Marmara to second again यहाँ पे एक state create होती है, that is Dardanelles. Okay, so Dardanelles is connecting to the Aegean Sea. Means again यहाँ पे दो state एक important हो सकती है, that is Bosporus and Dardanelles. Okay, so Dardanelles is between the Sea of Marmara and Aegean Sea, and after this Aegean Sea you can see the parts of the Mediterranean Sea. If you go the westward you will see the parts of the Mediterranean Sea. Okay, so that is the exactly about the Bosporus state. And it is very crucial region as per the geographical point of view. अगर geography पे ये question पूछा जा सकता है, so next जो news में coverage था तो वो था Ganges, या mention था तो वो था Ganges dolphin का। ठीक है, so what is the exactly Ganges dolphin? So it generally belongs or dominate in the Ganga river, but still there is some background for the Ganges dolphin. So that is the South Asian river dolphin is an endangered freshwater or river dolphin found in the region of Indian subcontinent, which generally split into two subspecies. One is the Ganges river dolphin, which almost right now agar unka population dekhoge to 3500 ek tentatively utne individuals abhi baki matlab bache hain wahan pe, and because 1980s tak inka numbers bahut zyada the, but after 1980s means next 20 years mein, means 2000 tak inka poaching bahut hua tha in multiple areas like Sri Lanka etc. to almost Sri Lanka mein to extinct bhi ho gayi hai. Theek hai, but still dekho hame important kya dikhna hai ki Ganges river dolphin ek subspecies hai साउथ एशियन रिवर डॉल्फिन में, एंड सेकंड सबस्पीसीज इज इंडियन रिवर डॉल्फिन। तो उसके भी कुछ नंबर्स अगर आप देखोगे तो 1500 तक इंडिविजुअल्स अभी वहां पे प्रेजेंट है। सो एक इंडस रिवर है एंड एक नेक्स्ट इज द गैंजेस रिवर। तो गैंजेस रिवर डॉल्फिन इज प्राइमरी फाउंड इन द गंगा रिवर, ब्रह्मपुत्र रिवर एंड देयर ट्रिब्यूटरीज इन इंडिया एंड बांग्लादेश एंड नेपाल। ओके, सो गंगा रिवर में ही नहीं उसके ट्रिब्यूटरीज है, देन इवन दो इन ब्रह्मपुत्र। सो ब्रह्मपुत्र में भी आपको गैंजेस डॉल्फिन मिल जाएगी। ठीक है, सो
एंड अपार्ट फ्रॉम दिस नेपाल में भी कुछ सब उसके स्पीसीज गैंजेस रिवर डॉल्फिन के आपको दिख जाएंगे. देन नेक्स्ट इज द वाइल्ड द इंडस रिवर डॉल्फिन is now found only in the main channels of the Indus River in Pakistan and active channel connect to it between the Jinnah and Kotri barrage and in the river Bias. So Bias mein some of the yahan pe Indus River dolphin dikh jayega aapko and Bias is the tributary of yes definitely Satluj and Satluj is the tributary of yes Indus River. Okay, so ye important hai because Bias is the only river only tributary of the Indus River which originates in India and ends in India. Otherwise, if you see the Jhelum, Chenab, Ravi and Satluj, they generally goes toward the Pakistan. Okay, but Bias end in India only near the Harike. Okay, so ye iska end Bias ka kahan pe hota hai? To Harike in Punjab. Okay, so wahan pe end up hoti hai. So next is female are larger than the males give birth once every 2 to 3 years to only one calf. सो इनका अगर आप जनरेशन रेट देखोगे तो वो बहुत ही लोअर लेवल पे या वी कैन से और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट होगा कि यहाँ पे फीमेल्स आर लार्जर इन द साइज देन द मेल्स. ओके, सो आल्सो नोन एज द ब्लाइंड रिवर डॉल्फिन साइड स्विमिंग डॉल्फिन. सो मे बी ये भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होगा कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज नोन एज द ब्लाइंड रिवर डॉल्फिन एंड साइड स्विमिंग डॉल्फिन. ये पैटर्न में कुछ क्वेश्चन बन सकता है. सो दे आर गैंजेस रिवर डॉल्फिन. सो गैंजेस के कुछ सब स्पीसीज है तो दैट इज गैंजेस डॉल्फिन, गैंजेस सुसु, सुशुक, ऐसे कुछ इसके सब स्पीसीज आते हैं. एंड इंडियन इंडस रिवर डॉल्फिन के कुछ सब स्पीसीज है दैट इज बुलान, इंडस डॉल्फिन, इंडस ब्लाइंड डॉल्फिन. ठीक है, सो ये तीन पार्ट भी आपको याद रखना है. रही बात जब गैंजेस रिवर डॉल्फिन को IUCN के कंजर्वेशन लिस्ट में कौन से लेवल पे आता है, सो इट इज अंडर द थ्रेटन्ड लिस्ट, थ्रेटन्ड कैटेगरी. एंड उसमें थ्रेटन्ड में भी तीन कैटेगरीज होते हैं, वल्नरेबल, एंडेंजर्ड एंड क्रिटिकल. सो उसमें से ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, दैट इज इंडस रिवर सॉरी गैंजेस रिवर डॉल्फिन. ओके, सो द नेक्स्ट थिंग इज घरियाल यहाँ पे मेंशन था. सो घरियाल आल्सो नोन एज द गावियल. हाँ, सो घरियाल्स आर आल्सो नोन एज द गावियल और द फिश ईटिंग क्रोकोडाइल एंड अमोंग द लॉन्गेस्ट ऑफ ऑल लिविंग क्रोकोडाइल्स इन द फैमिली ऑफ गैबिलेड. ठीक है, सो क्रोकोडाइल के दो यहाँ पे जनरली हम सब फैमिलीज में उसको डिवाइड कर सकते हैं, दैट इज गैविलियड एंड क्रोकोडाइलियड. सो गैविलियड में दो पार्ट्स होते हैं, दैट इज गैविलियस एंड टोमिस्टोमा. एंड क्रोकोडाइलियड में अगर देखा जाए सो क्रोकोडाइलस, मेसिटॉप्स एंड ऑस्ट्रेलेमस. ठीक है, सो ऐसे तीन पार्ट होते हैं. सो ये कौन से फैमिली में बिलोंग करता है, सो गैविलियड में बिलोंग करता है. सो इनका अगर आप एग्जैक्टली फीचर देखोगे सो उनका माउथ अगर कैसे होता है, नैरो नेचर में होता है माउथ जो होता है, या उनका फेशियल जो नोज का पार्ट जिसको हम बोल सकते हैं, देखो यहाँ पे स्लाइड के आपको यहाँ पे दिख जाएगा. सो दैट इज इन द नैरो फॉर्म. ओके, सो ये गैविलियड्स में जनरली नैरो पैटर्न में माउथ होता है. एंड बाकी अगर आप क्रोकोडाइल्स में देखोगे तो दे हैव लार्जर माउथ. ओके, सो लार्जर फेस पार्ट होते हैं उनके. सो नेक्स्ट थिंग इज इनका एग्जैक्टली लोकेशन अगर आप देखोगे तो वो कहाँ पे है घरियाल्स का, सो इट इज इन द राम गंगा रिवर विच इज द ट्रिब्यूटरी ऑफ गंगा रिवर इन कॉर्बेट नेशनल पार्क. नेक्स्ट इज द गंडकी रिवर विच इज डाउन स्ट्रीम ऑफ त्रिवेणी बराज वेस्ट, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, चंबल रिवर. एक यूपीएससी का क्वेश्चन था, दैट इज चंबल रिवर, अबाउट द चंबल रिवर. देन नेक्स्ट इज द पर्वती रिवर एंड ट्रिब्यूटरी ऑफ चंबल रिवर. नेक्स्ट इज द यमुना रिवर, पर्वती जो कि ट्रिब्यूटरी है चंबल रिवर की. तो पर्वती एंड चंबल ये दोनों भी आपको याद रखना है. देन नेक्स्ट विल बी द यमुना रिवर, नेक्स्ट इज द सोन रिवर, नेक्स्ट इज द महानदी रिवर. सो ये कुछ हैबिटेट है फॉर द घरियाल्स. ओके, दैट इज द नेचुरल हैबिटेट फॉर द घरियाल्स. तो मे बी इस पे कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं. नेक्स्ट इसका साइड्स में अपेंडिक्स वन में लिस्टिंग है, मीन्स इसको एग्जैक्टली क्या है कि ट्रेड रिलेटेड हाई लेवल मॉनिटरिंग होगा. ठीक है, सो इसका जो भी इंटरनेशनल ट्रेड्स वगैरह होगा वो कम्प्लीटली बैन होगा. सो दैट्स व्हाई इट कम्स अंडर द अपेंडिक्स वन. सो IUCN में इसका लिस्टिंग क्या है, सो दैट इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड. सो इट इज द क्रिटिकली एंडेंजर्ड इन IUCN लिस्ट. ओके, सो इनकी पॉपुलेशन बहुत ही ज्यादा कम हुआ है, सो दैट्स व्हाई इट इज लिस्टेड इन द क्रिटिकली एंडेंजर्ड. सो नेक्स्ट इज द नेक्स्ट न्यूज इज द इवन गोल्डन लंगूर्स सफर्ड फोर्स्ड एबॉर्शन एंड इन्फेंटिसाइड. सो लास्ट कुछ न्यूज यहाँ पे ऐसी थी कि बिकॉज ऑफ द सब ऑब्स्ट्रक्शन सच एज वायर्स, गैप्स एंड फॉरेस्ट ड्यू टू द फेलिंग हैव इंक्रीज द थ्रेट ऑफ
inbreeding among the golden langurs. Okay, so the females had fallen about 15 feet after the wire burnt her limbs and chase, and she died 24 hours of delivering a steel baby due to the impact. So ये कुछ concern था, यही news थी, ठीक है, कि जहाँ पे ये event हुआ था. So the golden langur in Assam are hemmed in by three rivers. So इसका exactly location हम देखते हैं, तो Assam में सबसे ज़्यादा इनका population है, and in exactly in the Brahmapur, south of Brahmaputra, Manas in east, Manas river के आसपास, and Songkosh in the west. तो ऐसे कुछ यहाँ पे golden langurs का location confined है. So it is the one of the most endangered primate species of India, and it is listed as a endangered under the IUCN. Yes, it is enlisted as endangered in the IUCN classification, and it is endemic to the semi-evergreen mixed deciduous forest, straddling India and Bhutan. So ये इसका population India and Bhutan में, so it is endemic to the northeast region and also in the Bhutan. Okay, so India and Bhutan के लिए हम बोल सकते कि it is endemic to the India and Bhutan, and it belongs to the semi-evergreen and mixed deciduous forest. So their habitat in Assam has encroached upon the fragment drastically in the last 30 years owing to selective logging. This limits their food sources. So inka food sources kam hue the, isliye inke jo other than their habitat, means inke habitat ke bahar bhi kya ho raha hai, thoda translocation ho raha hai. And due to human and animal conflict, फिर यहाँ पे क्या होता है कि different इलेक्ट्रोलक्शन हो गए या फिर इलेक्ट्रिक शॉक्स हो गए, वायर्स वगैरह, बिकॉज ये ट्रीज के हाइयर जो लेवल्स होते हैं तो वहां पे जनरली उनका हैबिटेट होता है, जो ट्रीज होते हैं तो उनके टॉप लेवल पे ये हैबिटेशन होता है, एंड वहां पे अगर ये वायर्स से एग्जैक्टली इनका कुछ मतलब इंटरेक्शन हो जाता है तो एग्जैक्टली वो शॉक्स के इवेंट्स के इलेक्ट्रोलक्शन से सबसे ज्यादा इनकी डेथ होती है. सो राइट नाउ वी एग्जैक्टली वॉट हैव टू डू, सो लास्ट एग्जैक्टली हमने 2019 के जून के कुछ करंट अफेयर्स में भी इसका कवर किया था कि एमजी नरेगा ने फर्स्ट टाइम एनिमल कंजर्वेशन के लिए यहाँ पे एग्जैक्टली वर्क किया है, बिकॉज जनरली एमजी नरेगा इज वर्किंग फॉर द इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम्स जो हो गए या इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हो गए तो उसके लिए काम करता है, बट अभी फर्स्ट टाइम ऐसे हुआ है कि लास्ट ईयर मतलब 2019 के जून में, तो वहां पे क्या है कि गोल्डन लंगूर के कंजर्वेशन के लिए फर्स्ट एफर्ट्स दिए जाते हैं, ठीक है. सो वही हमको देखना है कि एग्जैक्टली वो न्यूज क्या थी. तो ऑन द 5th June द डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज ऑफ बोंडेगांव डिस्ट्रिक्ट इन असम लॉन्च्ड अ प्रोजेक्ट अंडर द एमजी नरेगा टू प्लांट गवा, मैंगो, ब्लैकबेरी एंड अदर फ्रूट स्पीसीज टू एंश्योर दैट द रेजिडेंट ऑफ गोल्डन लंगूर्स ऑफ द कोकाईजाना रिजर्व फॉरेस्ट डू नॉट हैव टू रिस्क देयर लाइव्स टू फाइंड द फूड. सो जो एग्जैक्टली उनके हैबिटेट से बाहर जा रहे थे जो भी गोल्डन लंगूर्स टू फाइंड द फूड एक्सेट्रा, सो उनका भी क्या है वहां पे उनके हैबिटेट में ही कॉन्सेंट्रेट रखने के लिए, लिमिट रखने के लिए, मतलब लिमिट करने के लिए वहां पे, यहाँ पे अगर उनको फूड प्रॉपरली अवेलेबल हो जाता है तो ये बाहर ट्रांसलोकेट नहीं करेंगे. ओके, सो इसलिए यहाँ पे ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम विद द हेल्प ऑफ एमजी नरेगा स्टार्ट किया था. सो इसके रिगार्डिंग अगर आपको इन डिटेल न्यूज चाहिए तो आप जून 2019 का कवरेज पढ़ लूंगी. ओके, सो नेक्स्ट थिंग इज एग्जैक्टली गीज गोल्डन लंगूर आर आल्सो नोन एज द सिंपली द गोल्डन लंगूर, एंड इट इज एन ओल्ड वर्ल्ड मंकी फाउंड इन अ स्मॉल रीजन ऑफ द वेस्टर्न आसाम एंड इन द नेबरहुड ऑफ फुटहिल्स ऑफ द ब्लैक माउंटेन्स ऑफ भूटान. सो ये उनका हैबिटेट है. Next is its diet is herbivores. They are the herbivores and consisting of ripe and unripe fruits, mature and young leaves, seeds, buds, flowers. इनका ये specially मतलब food होता है या diet होता है generally, ठीक है. So इनका सबसे best population कहाँ पे India में, तो Chakrashila Wildlife Sanctuary. Okay, so it is India's first wildlife sanctuary with golden langur as the primary species. Okay, so that is Chakrashila Wildlife Sanctuary. So यही आपको देखना है कि exactly कहाँ पे, it's your homework. And वैसे अगर आपको देखा जाए तो इसका भी एक डिटेल कवरेज आपको जून 2019 के मैगजीन्स में मिल जाएगा, ठीक है. सो इट्स फर्स्ट चेंजेस कलर अकॉर्डिंग टू द सीजन, एंड नेक्स्ट इज द इट लिस्टेड इन द अपेंडिक्स वन ऑफ द साइट्स एंड शेड्यूल वन ऑफ द प्रोटेक्शन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972. सो एग्जैक्टली दे हैव द हाइएस्ट डिग्री ऑफ द प्रोटेक्शन as per the different laws in as per the different laws of India and also by the sites. Okay, so इनका trading भी नहीं हो सकता. And second, IUCN में क्या listing है इसका, तो endangered. It is the endangered as per the IUCN list. Okay,
So next news is pollution board may revoke oil well closure order. Okay, so जो लास्ट कुछ न्यूज में हमने कवर किया था कि जब 18 जून का वहां पे हमारा सेशन था, तो 18 जून मींस जून के पार्ट थ्री का जो वीडियो है वो आपको देखना है अबाउट द ऑयल लीकेज, सॉरी जो नेचुरल गैस यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है तो आसाम में, तो वहां पे लीकेज हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंग वो न्यूज थी एंड वही आपको आपको डिटेल मिल जाएगा उसका. तो इस वजह से इस पे बैन किया था ओआईएल पे, ऑयल इंडिया लिमिटेड पे. सो वो जो ऑर्डर्स थे तो पोल्यूशन बोर्ड में अभी रिवोक किया है उसको, ठीक है. सो वो उसके अकॉर्डिंग ये न्यूज थी. द पोल्यूशन बोर्ड पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ऑफ आसाम इज लाइकली टू रिवोक इट्स ऑर्डर टू ऑयल इंडिया लिमिटेड टू क्लोज डाउन ऑल इट्स क्रूड ऑयल नेचुरल गैस वेल अराउंड द ब्लो आउट अफेक्टेड वन इन द बगचान एरिया ऑफ द ईस्टर्न आसाम इन तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट. सो ये बगचान एरिया एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, तो वो भी इसके भी डिटेल हमने वहां पे दिया है इन जून पार्ट थ्री ऑफ द 2020. ओके, सो द ऑर्डर वुड हैव मीन शटिंग डाउन द 17 क्रूड ऑयल एंड फॉर द नेचुरल गैस वेल्स दैट टुगेदर प्रोड्यूस अ साइजेबल क्वांटिटी ऑफ ऑयल्स टोटल आउटपुट. सो आफ्टर रिसीविंग द नोटिस ऑयल said that shutting down the wells was not an action as it could lead to an ecological disaster besides the hampering the operation to cap the blowout well that burst into a flames later. Okay, so इसके according आपको वही देखना है कि ज़्यादा इसकी जो details है तो आपको previous lectures में मिल जाएगी, ठीक है. So next is the इसपे कुछ fines regarding भी कुछ news थी similar for the Bagchan oil leakage related. So NGT asked to oil to pay 25 crores for well blowout damage. So जो भी damage हुआ है, environmental damage यहाँ पे हुआ है, not like human losses यहाँ पे तो कुछ हुआ नहीं है, but still जो environmental losses है तो उसके exactly recovery के लिए fine लगाया गया oil इंडिया पे, सो ऑयल इंडिया लिमिटेड पे. सो दैट इज ऑफ 25 करोड़ विच इज यस गिवन बाय द, या फिर जिसको ये फाइन किसने दिया, एनजीटी ने. सो एनजीटी हैज ऑर्डर्ड द पब्लिक सेक्टर ऑयल इंडिया लिमिटेड टू डिपॉजिट 25 करोड़ विद द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ईस्टर्न आसाम तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट फॉर एनवायरमेंटल डैमेज ड्यू टू द फायर एट वन ऑफ इट्स वेल. ओके, सो एन ऑयल वेल एट बगचान had caught fire after the experience a blowout. The well is close to the Maguri Mota Punga wetland, which is within the eco-sensitive zone of the fragile Dibru Sakwa National Park. So, ये भी हमने in detail cover किया है in the previous lecture, जो हमारा June का part 3 है उसमें. Okay, so ये बहुत important होगा कि Maguri Mota Punga wetland, इसको हमने डिटेल में कवर किया एंड दिपुर साथ हुआ एग्जैक्टली उसका बैकग्राउंड क्या एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो वो भी हमने कवर किया. सो मे बी इस पे भी कुछ क्वेश्चन बन सकता है. सो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है. नेक्स्ट न्यूज इज ओजोन पोल्यूशन सिक्स अ स्पाइक रिपोर्ट सेज. ओके, सो ओजोन पोल्यूशन में इंक्रीज हुआ है इवन आफ्टर द लॉकडाउन बिकॉज वही चेंजेस हम देखने वाले कि अकॉर्डिंग टू एन एनालिसिस बाय द सेंटर ऑफ साइंस एंड एनवायरमेंट दैट इज सीएसई while particulate matter and nitrous oxide levels faced during the lockdown, so bahut sare pollution level jo hote pollution pollutants hote hai like nitrous oxide N2 hoga ya fir different jo bhi particulate matters hote PM2.5 hoga ya PM10, to unka lockdown mein to definitely drastically decrease hua due to lockdown, but ozone a harmful pollutant increase in the several cities. So the pandemic led changes in air quality has helped researcher understand the summer pollution and the characteristics of summer pollution are different. There are high winds, intermittent rains, thunderstorm, high temperature and heat waves. So the analysis was based on the CPCB data from 22 cities and in 15 states in lockdown days. So uske according ye report tha. So exactly dekho ozone layer kahan pe belong karta hai, I hope aapko pata hi hoga ki there is a good ozone, two types ho gaye and ek hota hai bad ozone. So, जो ट्रोपोस्फीयर में होता है तो उसको हम बैड ओजोन बोलते हैं एंड जो स्ट्रेटोस्फीयर में होगा उसको हम गुड ओजोन बोलते हैं बिकॉज इट ऑब्स्ट्रक्ट और जो भी इंटेंसिटी ऑफ द यूवी रेस है तो वो डिक्रीज करने में स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन हेल्प करता है, ठीक है. सो एग्जैक्टली देखो स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन तो बेनिफिशियल है, उसका डिप्लीशन रोकना ये हमारा काम है. उसके अकॉर्डिंग उसके कंजर्वेशन के लिए डिफरेंट वियना कन्वेंशन था 1985 का, देन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है 1987 का. देयर आर लॉट्स ऑफ यस यहाँ पे कन्वेंशन दिखेंगे विच आर ट्राइंग टू स्टॉप द ओजोन डिप्लीशन. ओके, सो
वही हमको देखना है कि एग्जैक्टली बैड ओजोन और एक क्या होता है. सो बैड ओजोन जो यहाँ पे प्रेजेंट होगा इन द ट्रोपोस्फियर, सो वो क्या करेगा कि यहाँ पे जो भी इमिशन होगा या फिर जो सनरेज यूवी ए बी एंड सी जो अर्थ पे हिट करते हैं उसमें से यूवी से तो रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है विच इज मोस्ट हार्मफुल. सो ओजोन की वजह से वो तो रिफ्लेक्ट बैक हो जाता है बट ए एंड बी स्टिल अर्थ पे इंटेंसिटी कम होके रिच होते हैं. ओके सो बट उनकी इंटेंसिटी जैसे मतलब यहाँ पे सरफेस से कुछ वेव्स रिफ्लेक्ट बैक भी होती है एक्सोस्फियर में बट यहाँ पे जो ओजोन अवेलेबल है O3 इन द ट्रोपोस्फियर. सो वहां पे क्या होता है कि ये जो रिफ्लेक्टेड ओजोन है तो वो सॉरी ये रिफ्लेक्टेड जो यूवी रेज है तो वो भी यहाँ पे कैप्चर किया जाता है. मीन्स यहाँ पे विद द ओजोन क्या होता है यहाँ पे एग्जैक्टली वार्मिंग हो जाता है O3 से. सो ये ग्लोबल वार्मिंग को लीड कर सकता है. सो ओजोन ऑकर्स नेचुरली इन द अर्थ अपर एटमोस्फेयर स्ट्रेटोस्फेयर वेयर इट फॉर्म्स द प्रोटेक्टिव लेयर दैट शील्ड अस फ्रॉम द सन्स हार्मफुल यूवी रेज. दिस इज नोन एज द गुड ओजोन जिसके बारे में हम बात कर रहे थे दैट इज अबाउट द स्ट्रेटोस्फेयर. एंड गुड ओजोन इज ग्रेजुअली बीइंग डिस्ट्रॉयड बाय द मैनमेड केमिकल रेफर्ड टू एज ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस ODS आपको याद रखना है इंक्लूडिंग क्लोरोफॉर्म CFC HFC SCFC हैलोंस देन मिथेल ब्रोमाइड कार्बन टेट्राकोलाइड एंड मिथेल क्लोरोफॉर्म. सो इसके रिगार्डिंग आपको थोड़ा सा और भी देखना है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का जो एक्सटेंशन है दैट इज किगाली इन विच किगाली एग्रीमेंट जो कि 15 का है तो उसमें हमने कमिटमेंट किया है कि इंडिया विल रिड्यूस अप टू 80% जो HFC का जो एग्जैक्टली यूज है या फिर HFC थ्रो आउट करेगा. मीन्स जो भी यूज है HFC का हाइड्रोफ्लोरोकार्बन तो उसको हम 80% तक रिड्यूस करेंगे बाय द 2047. ठीक है. सो अदर कंट्रीज भी जो डेवलप कंट्रीज है उनके भी अलग अलग टारगेट्स है. सो वो भी आपको देखना है अंडर द किगाली एग्रीमेंट इज फॉर द रिड्यूसिंग ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस एंड स्पेशली इट हैज मेंशन द HFC. सो HFC पे सबसे ज्यादा फोकस है किगाली में. नेक्स्ट ओजोन डिप्लीशन कैन कॉज इंक्रीज अमाउंट ऑफ यूवी रेडिएशन टू रीच द अर्थ विच कैन लेड टू द मोर केसेस लाइक द स्किन कैंसर कैटरैक्ट इम्पेयर्ड इम्यून सिस्टम. Over exposure to UV is believed to be the contributing to the increase in melanoma and the most fatal all skin cancers. Okay, so ये भी hazardous effect हो सकते हैं if ozone is get depleted तो तब ये impacts हमको देखने मतलब दिख सकते हैं. Okay, and the second important thing क्या होगी कि इसको exactly हम कौन से measurement में count करते हैं तो DB means Dobson. Okay, so Dobson में generally हम ozone का layer count करते हैं. Okay, so ये it's all about the ozone layer. And what about the surface level ozone layer? So it is a harmful pollutant in the earth's lower atmosphere, troposphere near the ground level. Ozone is formed when pollutants emitted by cars, power plant, industrial boiler, refineries, chemical plants and other sources react chemically in the presence of sunlight. So ozone gas is not emitted directly into the air, but it is created by a chemical reaction between the oxides of nitrogen and volatile organic compounds in the presence of sunlight. So ये सबसे important factor होगा. इट इज नॉट अ प्राइमरी पोल्यूटेंट इट इज द सेकेंडरी पोल्यूटेंट. मीन्स ये डिरेक्टली कहाँ से इमिट नहीं होता है कोई भी इंडस्ट्रीज या एक्सेट्रा जो भी उसके सोर्सेस हो गए या व्हीकल्स हो गए या डिफरेंट इंडस्ट्रियल बॉयलर्स हो गए या पावर प्लांट्स हो गए तो ये को रिएक्ट करेगा विद द नाइट्रोजन ऑक्साइड्स ऑफ द नाइट्रोजन एंड वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स एंड उसके बाद ये सेकेंडरी पोल्यूटेंट क्रिएट होता है दैट इज O3. ओके सो इट इज जस्ट रिमेंबर वन थिंग इट इज secondary pollutant. So emission from industrial facilities, electricity utility motor vehicles, exhaust gasoline vapors and chemical solvents and other major source of nitrous oxide and volatile organic compounds. So ozone pollution can be curtailed only if gases from all sources are controlled. Okay, so ozone pollution is a concern during a summer months and because strong sunlight, jab strong sunlight hoge tabhi ozone ka jo presence hoga या फिर ड्यू टू द ओजोन प्रेजेंस यहाँ पे क्या है ग्लोबल वार्मिंग लीड होगा एंड हॉट वेदर रिजल्ट इन हार्मफुल ओजोन कॉन्सेंट्रेशन इन द एयर विपरीत. सो ओजोन इज अ हाईली रिएक्टिव गैस इवन शॉर्ट टर्म एक्सपोजर ऑफ एन आर इज अ डेंजरस फॉर दोज विद अ रेस्पिरेटरी कंडीशन एंड अस्थमा. रिपीटेड एक्सपोजर मे परमानेंटली स्केयर लंग टिश्यूज. ओके सो दैट्स व्हाई द 8 hour एवरेज of considered for the ozone instead of 24 hour average for other pollution. So ये 8 hour average कहाँ कहाँ पे exactly हम find out मतलब हम कहाँ से exactly count कर सकते हैं. So या फिर हम देख सकते हैं तो AQI आपको देखना एक ये भी हमने previous lectures में cover किया है and national ambient air quality
इंडेक्स। तो ये दो इंडेक्स देखना है, दोनों में डिफरेंस है थोड़ा सा। यहाँ पे 8 पोल्यूटेंट्स है तो यहाँ पे 12 पोल्यूटेंट्स है, सो ये भी आपको यहाँ पे कवर करना है, दैट इज एयर क्वालिटी इंडेक्स एंड NAQI, सो जिसमें हम ओजोन को एग्जैक्टली ट्रैक कर सकते हैं। सो इट डैमेजेस क्रॉप्स ऑल्सो ट्रीज एंड अदर वेजिटेशन एंड इट इज अ मेन इंग्रेडिएंट ऑफ अर्बन स्मॉग, तो उसका भी ये मेन इंग्रेडिएंट है। ओके, सो इट इज ऑल अबाउट द ओजोन। सो नेक्स्ट न्यूज इज मॉनसून हैज कवर्ड कंट्री एट फास्टेस्ट पेस सिंस 2030। ओके, सो जैसे कि साइक्लोन निसर्ग की वजह से हमने देखा कि जनरली एक्सपेक्टेड जो थी तो मानसून की वो अर्लीस्ट यहाँ पे देखा जा रहा है। सो प्रोग्रेस ऑफ द मानसून ओवर द इंडियन सब कॉन्टिनेंट इन 2020 मानसून सेट इन ऑन एक्सपेक्टेड डेट ऑफ 1st जून एंड वॉज ब्रीफली स्टॉल्ड ड्यू टू द इम्पैक्ट ऑफ साइक्लोन निसर्ग दैट स्ट्रक महाराष्ट्र ऑन द 2nd जून। सो IMD हैज स्टार्टेड दैट द साउथ वेस्ट मानसून हैज कवर्ड द एंटायर कंट्री एट द फास्टेस्ट पेस सिंस 2030। Okay, so considered onset and advanced southwest monsoon over the country as a whole, 3 has been normal progress over the Southeast Asia, Southeast India, and about a week delay in advance over the Northeast India, about 7 to 12 days early. Okay, so advance over central and northwest India. So the normal date of the monsoon span in the whole country is 8 July. So that's why it is the earliest phase. After the only 2030. Okay, so next is the monsoon trough seas saw etc. ये अगर आप थोड़ा सा न्यूज पढ़ लेते हो यहाँ पे तो आपका अंडरस्टैंड हो जाएगा कि एग्जैक्टली कब उसका एग्जैक्टली अराइवल एक्सेट्रा कब होता है। एंड सो फार द मानसून रेनफॉल इन जून हैज बीन 21% मोर देन द व्हाट इज नॉर्मल फॉर दिस टाइम ऑफ द मंथ। सो एवरेज से 21% मोर इस बार जून में क्या दिख रहा है आपको, मानसून का अराइवल दिख रहा है या फिर ओवरऑल परसेंटेज ऑफ द मानसून दिख रहा है। सो अराइवल अगर आप देखोगे तो दो ब्रांचेस में होता है, फर्स्ट ब्रांच इज द अरेबियन सी ब्रांच एंड सेकंड ब्रांच इज द बे ऑफ बंगाल ब्रांच। सो अरेबियन सी ब्रांच सबसे ज्यादा एरिया डिस्ट्रीब्यूटेड है या फिर सबसे ज्यादा एरिया कौन कवर करता है इंडिया का, सो विच ब्रांच कवर द लार्जेस्ट पार्ट ऑफ द इंडिया, सो इट विल बी द अरेबियन सी ब्रांच। एंड शॉर्टेस्ट पास सम ऑफ द बे ऑफ बंगाल ब्रांच, यहाँ पे ओनली आपको ईस्टर्न घाट के सम पार्ट्स या गंगा प्लेन एक सेकंड पार्ट होता है उसका एंड थर्ड पार्ट उसका होगा दैट इज मेघालय या नॉर्थ ईस्ट हम जिसको बोल सकते हैं। सो ये तीन पार्ट में स्प्रेड होती है, बट अरेबियन सी ब्रांच अगर आप देखोगे फ्रॉम गुजरात राजस्थान टूवर्ड द शिवालिक फुटीज पंजाब हरियाणा तक स्प्रेड होती है, देन उसके बाद MP तक ये स्प्रेड होती है, देन महाराष्ट्र एंटायर, देन छत्तीसगढ़, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र, यहाँ पे केरला में भी आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंटली केरला में भी दिखेगा। सो ये लार्जर एरिया में स्प्रेड होती है, दैट इज अरेबियन सी ब्रांच। सो नेक्स्ट देखते फिर अभी नेक्स्ट न्यूज है हमारी, दैट इज लैक्स हिट आसाम फ्लड फ्यूरी कंटिन्यूज। ओके, सो इंक्रीज इंसेसेंट हेवी rain for the almost a week has led to the flooding in large areas across Assam. So eight rivers including the Brahmaputra have been flowing above the danger level threatening to inundated more areas. Okay, so again वही issue है कि ब्रह्मपुत्र always ब्रह्मपुत्र की वजह से आसाम में फ्लड आते हैं, ठीक है, तो वही अगेन इस साल भी वही आपको अंडर द फ्लड कंडीशन यहाँ पे दिख रहा है आसाम। ओके, सो फ्लड इन आसाम हैव क्लेम्ड ह्यूमन लाइव्स एंड डिस्प्लेस मोर देन 2.5 लैक्स ऑलमोस्ट पीपल अक्रॉस द 16 डिस्ट्रिक्ट, स्टैंडिंग क्रॉप्स अक्रॉस द 704 विलेजेस एंड मोर देन 1.6 lakh livestock falls have been affected too. So heavy rain has caused landslide in Guwahati also. So ये भी कुछ events यहाँ पे हुए हैं. So exactly देखते हैं ब्रह्मपुत्र का flow कैसा है, क्या है, या फिर exactly उसके background क्या है. So the Brahmaputra also called as the Yarlung Tsangpo in Tibet, Siang Dihang River in Arunachal Pradesh. Again, in Assam, Luit Dialo in Assam, and it is a transboundary river which flows through the China, India and Bangladesh. So exactly इसका अगर origin देखोगे तो कहाँ पे कैलाश माउंटेन, I hope आपको पता होगा that is the कैलाश माउंटेन which is a part of Trans Himalaya. Okay, so ये great middle शिवालिक का part नहीं है, so it is beyond the great Himalaya. So great Himalaya के northward आता ही है, उसमें जो भी हिमालय के northward आता है यहाँ पे तो उसको हम Trans Himalaya बोलते हैं, and Trans Himalaya में 4 ranges आती है, वो रहेगी काराकोरम, लद्दाख, जास्कर एंड कैलाश। ओके, सो कैलाश ये कहाँ पे डोमिनेंटली इन तिबेट। सो कैलाश में ही फुटहिल्स पे मानस सरोवर है, मानस सरोवर में सम ऑफ द एंगसी ग्लेशियर्स है। बिफोर अगर देखा जाए बिफोर सम इयर्स
यहाँ पे सिमिलर इन द मानस सरोवर चेमाई उंडुंग ग्लेशियर्स था, तो वहां पे उसका ओरिजिन माना जाता था, बट राइट नाउ एंगसी ग्लेशियर ये आपका आंसर होना चाहिए. सो एंगसी ग्लेशियर में इसका ओरिजिन है ब्रह्मपुत्र का. सो देन इट फ्लोज टूवर्ड द ईस्ट, एग्जैक्टली ईस्ट को फ्लो होती है. एंड जैसे ही यहाँ पे नामसा बरवा एक पॉइंट आता है कि जो ग्रेट हिमालय का एंड पॉइंट माना जाता है, ठीक है, लास्ट पीक ऑफ द ग्रेट हिमालय, सो वहां से एग्जैक्टली ये गौर से साउथवर्ड टर्न करती है एंड अरुणाचल में एंटर करती है. सो अरुणाचल में इसको क्या कहा जाता है, सियांग, दिहांग, एक्सेट्रा. ओके, एंड जैसे आसाम में एंटर करती है तो उसको क्या नाम दिया जाता है, लुइट एंड डिलाओ. ओके, एंड आफ्टर मर्जिंग विद द दीपा, सॉरी आफ्टर मर्जिंग, या हम बोल सकते हैं कि जहां से सदिया एक पॉइंट है आसाम में, सो सदिया के बाद इसको जनरली हम क्या बोलते हैं, ब्रह्मपुत्र. सो इट मेक्स अ वेरी रैपिड डिसेंट फ्रॉम इट्स ओरिजिनल हाइट इन तिबेट एंड फाइनली अपीयर्स इन द प्लेन्स वेर इट इज कॉल्ड एज इनिशियली दिहांग कहा जाता है इसको इन अरुणाचल. एंड इट फ्लोज फॉर अबाउट 35 किलोमीटर साउथवर्ड आफ्टर विच इट इज जॉइंट दिबांग रिवर. सो दिहांग एज अ दिहांग ये फ्लो होती है सम अरुणाचल के पार्ट्स में, तो उसके बाद उसको एक दिबांग रिवर मिलती है. एंड देन द लोहित रिवर एट द हेड ऑफ द आसाम वैली. एंड उसके बाद मीन्स दिबांग के बाद एक लोहित रिवर यहाँ पे आके मर्ज होती है विद द दिहांग. ओके, समझ रहे हैं सबको, ठीक है. सो ये दिहांग है फर्स्ट, देन नेक्स्ट उसको फर्स्ट मीन्स जो ब्रह्मपुत्र है हमको उसको ही दिहांग बोल रहे हैं. एंड दिहांग को मर्ज होती है फर्स्ट लेफ्ट से दिबांग रिवर, नेक्स्ट उसको मिलती है लोहित रिवर एट द हेड ऑफ द आसाम वैली एंड बिलो द लोहित रिवर इज कॉल्ड एज ब्रह्मपुत्र. सो आफ्टर मर्जिंग द लोहित रिवर विद द दिहांग रिवर इट इज नोन एज द ब्रह्मपुत्र रिवर. ओके, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है. सो इसके मल्टीपल नाम से इन मल्टीपल स्टेट्स एंड मल्टीपल कंट्रीज मीन्स उसको तिबेट में अलग नाम है एंड ऑल्सो इन द चाइना एज पर द चाइना डिफरेंट नाम है. सो ये सब यहाँ पे मेंशन किया मैंने, सो प्लीज गो थ्रू इट. ओके, सो नेक्स्ट इसका अगर आप ये देखोगे, सो इट इज मीन्स इसका एग्जैक्टली डिस्ट्रीब्यूशन देखोगे, सो इट इज द 9th लार्जेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड बाय डिस्चार्ज एंड 15th लॉन्गेस्ट रिवर. ओके, सो इंडिया में भी अगर आप देखोगे बाय द वॉल्यूम सबसे ज्यादा वॉल्यूम कौन से रिवर का है, जो कि सबसे ज्यादा डिस्चार्ज कौन से रिवर से होता है इन द एनी अरेबियन सी होगा या बे ऑफ बंगाल में, तो इट इज अ ब्रह्मपुत्र रिवर. ओके, बट लॉन्गेस्ट अगर देखोगे तो कौन सी रिवर है हमारी, गंगा रिवर. ओके, बाय द डिस्चार्ज ऑफ वाटर और बाय द वॉल्यूम इट इज द ब्रह्मपुत्र रिवर. सो लेंथ उसके अगर देखोगे, ओवरऑल लेंथ होगा अगर आप देखते हो तो इसकी लेंथ 3969 किलोमीटर, इतनी इसकी लेंथ है. ओके, एंड उसके सम ऑफ द ट्रिब्यूटरीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट, यूपीएससी ऑलवेज ट्राई टू आस्क द रिवर्स ऑफ द नॉर्थ ईस्ट, सो इट मे बी द मेन रिवर और द ट्रिब्यूटरी एंड ट्रिब्यूटरीज ऑफ द ट्रिब्यूटरीज. ओके, सो ये होगी तो वहां पे डेफिनेटली क्वेश्चन होगा. सो इसके लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी है दिबांग रिवर कॉल्ड बाय दिमसा ट्राइब एंड नेक्स्ट लोहित रिवर, धनिश रिवर, कोलंग रिवर, ये उसकी लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरीज है. एंड फ्रॉम द राइट अगर देखा जाए तो दैट इज कामिंग रिवर, मानस रिवर, बेकी रिवर, रायदाक रिवर, जलधाका रिवर, तिस्ता रिवर एंड सुबानसिरी रिवर. सो सुबानसिरी इज द लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी इन इंडिया, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. सुबानसिरी पे अभी कुछ प्लांट्स भी क्रिएट हो रहे हैं, सो वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकता है. सो ये मे बी इस पे क्वेश्चन बन सकता है, लेफ्ट एंड राइट हैंड ट्रिब्यूटरीज ऑफ द ब्रह्मपुत्र. ओके, सो इट इज ऑल अबाउट द ब्रह्मपुत्र रिवर. सो नेक्स्ट न्यूज इज व्हेन द इंडियन ओशन एंशिएंट क्लाइमेट पैटर्न रिटर्न्स. सो द रिसर्च स्टडी इनटू इंडियन ओशन क्लाइमेट पैटर्न एट द लास्ट ग्लेशियर मैक्सिमम अबाउट 19,000 टू 20,000 ईयर्स एगो आइस शीट्स कवर्ड नॉर्थ अमेरिका, यूरेशिया एंड सी लेवल वेर मच लोअर. सो दिस पीरियड द पीक ऑफ आइस एज कंडीशन इज कॉल्ड द लास्ट ग्लेशियल मैक्सिमम. सो द रिसर्चर आर्ग्यू दैट देयर वॉज द एग्जिस्टेंस ऑफ द इंडियन ओशन एल नीनो. ओके, सो इंडियन ओशन एल नीनो मीन्स इंडियन ओशन में भी जो एल नीनो कंडीशन लाइक होता है, सो इट इज ऑल्सो नोन एज अ आईओडी कंडीशन. सो इसमें पॉजिटिव एंड निगेटिव आईओडी होते हैं, ठीक है. सो ये भी आपको थोड़ा सा देखना है जोग्राफिकल फैक्टर में. सो ड्यूरिंग द लास्ट ग्लेशियल मैक्सिमम, सो द रिसर्चर एनालाइज द सिमुलेशन ऑफ द पास्ट क्लाइमेट एंड हैव प्रेडिक्टेड दैट द ऑनगोइंग क्लाइमेट चेंज कुड रिवेकन एन एंशियंट क्लाइमेट पैटर्न ऑफ द इंडियन ओशन. सो द रिसर्चर हैव पॉइंटेड आउट दैट द पॉसिबल क्लाइमेट पैटर्न कुड बी सिमिलर टू द एल नीनो फिनोमेना ऑफ द पैसिफिक ओशन. सो ब्रिंगिंग मोर फ्रीक्वेंट एंड डिवास्टेटिंग फ्लड्स and drought to the several densely populated countries around the Indian Ocean. So the concern is the swing in monsoon rainfall. So if the hypothesis Indian Ocean El Nino emerges in the near future, so it will possess a source of uncertainty in rainfall
एंड प्रेडिक्शन विल लाइकली टू एम्पलीफाई स्विंग इन मॉनसून रेनफॉल. सो ये एक इम्पैक्ट इस पे हो सकता है. सो इट इज द मेजर कंसर्न एंड इट कुड ब्रिंग मोर फ्रीक्वेंट ड्रॉट्स टू ईस्ट अफ्रीका, सदर्न इंडिया, इंक्रीज रेनफॉल ओवर इंडोनेशिया. ओके, सो चेंजेस इन द इंडियन ओशन डायपोल एल नीनो सदर्न ऑसिलेशन स्ट्रॉन्गली अफेक्ट इंडियन मॉनसून वेरिएबिलिटी फ्रॉम ईयर टू ईयर. सो ये आपको शायद पता ही होगा कि डिफरेंट मॉनसून पे इम्पैक्ट करने वाले, जैसे सब ट्रॉपिकल वेस्टर्ली जेट है, देन वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, देन ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट आएगा, मैस्करेन हाई पे जो पोजिशन होती है तो वो होगी, मीन्स पोल होता ही है, जैसे हाई प्रेशर लो प्रेशर कंडीशन, आईओडी फैक्टर, मीडियन जूलियन ऑसिलेशन फैक्टर, एल नीनो लानिनो फैक्टर, एल नीनो मोड़ो की लानिनो मोड़ो की फैक्टर्स, देर आर वेरियस फैक्टर्स दिस decides the pattern of the monsoon in India. Okay, so threat to the global warming, if current global warming tends to continue, the predicted new Indian Ocean El Nino could emerge as early as 2050. So that is the threat of global warming. Okay, so next news is center unveils the new rules to regulate exotic animal trade. So the Environment Ministry Wildlife Division has introduced new rules to regulate the import and export exotic wildlife species. Okay, so kuch new rules yahan pe mention kiye. So highlights of those news are the owners and possessors of exotic animals and birds must register their stock with the chief wildlife warden of their state. Next is the official of the wildlife department will also prepare an inventory of such species and have the right to inspect of the facilities of such traders to check if the these plants and animals are being housed in inhuman condition. So stockist will have 6 months, jinke paas bhi stocks hoga ye animals ka, to they have to declare their stocks within the 6 months. Okay, so it says that the exotic live species will mean animal named after the appendix 1, 2, and 3 of the sites. Okay, so convention on international trade in endangered species. So sites mein जो भी 3 अपेंडिसेस है तो उसमें जो मेंशन है तो उसके जो स्टॉक्स होंगे तो उसको डिक्लेयर करना है स्टॉकिस्ट को. सो नेक्स्ट इज द ऑफ वाइल्ड लाइफ फ्लोरा एंड फौना एंड विल नॉट इंक्लूड द स्पीसीज फ्रॉम द शेड्यूल ऑफ द मींस यहाँ पे शेड्यूल 1 पे नहीं तो साइट्स के जो स्पीसीज है तो वो मेंशन किए जाएंगे, नॉट ऑफ द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट. सो मे बी यूपीएससी यहाँ पे आपको कंफ्यूज कर सकती है कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की जो स्पीसीज है उसको डिक्लेयर करना है एक्सेट्रा एक्सेट्रा. बट अभी क्या होगा कि वर्ल्ड कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड इन एंडेंजर्ड स्पीसीज, सो ये वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है, सो उसका अगर ट्रेड होता है उसके अपेंडिसेस में जो भी आपको यहाँ पे स्पीसीज दिखेंगे तो वो डिक्लेयर करना ये इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा, नॉट द स्पीसीज अंडर द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972. सो एग्जैक्टली वही न्यूज थी. सो In its first global report on the illegal wildlife trade, the FATF, means Financial Action Task Force, has described the wildlife trafficking as a global threat, which also has links and other organized crimes such as modern slavery, drugs trafficking, and arms trade. The illegal trade is estimated to generate revenue up to $23 billion a year. So, according to the World Wildlife Crime Report 16, the UN criminals and the illegal trading products derived from the 7,000 species of wild animal and plants across the world. So apart from such activities being illegal, they also threatens the biodiversity of the world. So aise kuch yahan pe mention hai. And currently it is the Directorate General of the Foreign Trade and Ministry of Commerce that oversees the legal trade of wildlife species in India. And the Wildlife Crime Control Bureau is tasked with the monitoring of illegal trade. So monitoring kiske through hota hai? Wildlife Crime Control वॉशिंगटन कन्वेंशन. सो ये एक इंपॉर्टेंट होगा, साइट्स ऑल्सो नोन एज द वॉशिंगटन कन्वेंशन एंड इट इज द मल्टीलैटरल ट्रीटी. सो ये इंपॉर्टेंट होगा, ये क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पे मैक्सिमम. And it is an international agreement aimed at ensuring that international trade in species of wildlife animals and plants does not threaten their survival. So the convention is legally binding on the parties. Okay, so in the sense that they are committed to implementing it, however, it does not take the place of national laws. So India is a signatory to the convention and had also ratified it in 1976. So it is formulated in 1973, but actually iska implementation 1975 se effective kab se hua hai, to 1 July 1975 se, and sites ka
जो हेडक्वार्टर या लोकेशन है सो इट इज इन द जिनेवा स्विट्जरलैंड. ओके सो जस्ट रिमेम्बर इट इज इन द जिनेवा स्विट्जरलैंड. ओके सो पार्टीज टू द साइट्स आर द 183 पार्टीज इसके मतलब पार्ट में आते हैं ठीक है या फिर उसके मेंबर्स हैं. सो इट हैज द 3 अपेंडिसेस दैट इज अपेंडिस 1 2 एंड 3. जो फर्स्ट है दैट इंक्लूड्स अ स्पीशीज थ्रेटन्ड विद द एक्सटिंक्शन. Dead in specimens of these species are permitted only in the exceptional circumstances. So those are the appendix 1 comes under that is appendix 1. Appendix 2 provides a lower level of protection. Appendix 3 contains a species that are protected in at least one country which has asked other city sites parties for assistance in controlling. So those are the appendix species are under the appendix 3. So yahan pe 3 appendices hote hain साइट्स में. ओके सो ये अपेंडिक्स वन के कुछ थोड़ा सा थोरोली यहाँ पे दिया है कि अपेंडिक्स वन में कितने स्पीसीज आते हैं. ऑलमोस्ट 1200 स्पीसीज यहाँ पे आएंगे. देन दीज आर द दैट आर थ्रेटन्ड विद द एक्सटिंक्शन एंड आर और मे बी अफेक्टेड बाय द ट्रेड. सो कमर्शियल ट्रेड इन वाइल्ड कॉट स्पेसिमेंस ऑफ दिस स्पीसीज इज इलीगल परमिटेड ओनली इन द एक्सेप्शनल लाइसेंस सर्कमस्टेंसेस. बट मैक्सिमम यहाँ पे क्या है कि बैन होता है ऐसे स्पीसीज का ट्रेड करने के लिए. So appendix 2 is about 21,000 species are the species are not necessarily threatened with extinction but may become so unless trade in specimens of such a species is subject to the strict regulation in order to avoid utilization incompatible with the survival of this species in the wild. So international trade in species appendix 2 species may be authorized by the granting an export permit or re-export certificate. So no import permit is necessary for these species under the sites. So import permit ki yahan pe zarurat nahi but export ke liye yahan pe different regulations dal ja sakte. In appendix 3 170 species are there and they are listed after the one member country has asked other site parties for assistance in controlling trade in species. So these species are not necessarily threatened with the extinction globally. So ye kuch aise appendix 3 aate hai. So please go through this. Okay, so next is the rare biological phenomena spotted in the dragonflies. So the scarlet skimmer, a species of dragonflies spotted in the coal wetland. Kerala has exhibit a rare biological phenomena referred to as a gynetromorphism. So gynetromorphism means what? The chimeric individual having both male and female tissue, and it is viewed by the scientific community as a genetic aberration. Okay, so ye both यहाँ पे केमिकल या फिर उनके जो मेल एंड फीमेल टिश्यूज यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं. सो ये यहाँ पे फाइंड आउट हुआ है दैट इज इन रेयर बायोलॉजिकल फिनोमेना स्पॉटेड इन द ड्रैगन फ्लाइज. ओके सो दैट उसका सब पार्ट कौन सा है? स्कारलेट स्कीमर्स एक स्पीसीज है वहां पे. सो ये मिला कहाँ पे? तो कोल्ड वेटलैंड पे. सो मे बी इस पे कुछ क्वेश्चन बन सकते हैं. सो एग्जैक्टली वेयर इज द कोल्ड वेटलैंड? सो थ्रिसूर कोल वेटलैंड इज अ वेटलैंड लाइंग इन अ थ्रिसूर डिस्ट्रिक्ट ऑफ द केरला. तो यहाँ पे देखो मैंने लोकेट भी किया इसको, थ्रिसूर कोले यहाँ पे लोकेटेड है. सो द एरिया एक्सटेंड फ्रॉम द चलक्कुदी रिवर साउथ ऑफ भरतपुजा रिवर. सो भरतपुजा इज वेरी इंपॉर्टेंट रिवर फॉर द केरला. सो एग्जैक्टली उसके नियर बाय ये एरिया जाता है चलक्कुदी रिवर के पास. इट गिव्स 40% ऑफ द केरलाज राइस रिक्वायरमेंट एंड एक्ट एज अ नेचुरल ड्रेनेज सिस्टम फॉर थ्रिसूर सिटी एंड थ्रिसूर डिस्ट्रिक्ट. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट उनका राइस एरिया है, इंपॉर्टेंट राइस रिलेटेड एरियाज है, पैडी कल्टिवेशन का एरिया है. एंड वो थ्रिसूर कोले का वेटलैंड एक इंपॉर्टेंट वेटलैंड रीजन है. ओके सो द कोले वेटलैंड इज वन ऑफ द लार्जेस्ट हाईली प्रोडक्टिव एंड थ्रेटन्ड वेटलैंड इन केरला एंड इट बिकम्स द सेंट्रल एशियन फ्लाईवे माइग्रेटरी बर्ड्स. तो यहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स भी आते हैं. सो इंपॉर्टेंट माइग्रेटरी बर्ड्स एरिया भी है. द मेन थ्रेट टू द कोल वेटलैंड इज एक्सपेंशन ऑफ सिटीज टाउन्स लाइक सिटी ऑफ द थ्रिसूर. सो ये मेन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट एंड इट इज द फ्रेश वाटर type of the wetland. Okay, so ये आपको याद रखना. And primary inflows कौन सी river है यहाँ पे थ्रिसूर में? So that is चलक्कुदी river and भरतपुजा river. ये दो river यहाँ पे थ्रिसूर में merge होती है या फिर यहाँ से flow होती है. Okay, so next is the FATF report flags wildlife trade. Okay, so FATF के regarding है financial action task force in the first global report on the illegal wildlife trade called money laundering and illegal wildlife trade report has described it is in the global threat that
which also has links with the other organized crimes such as modern slavery, drug trafficking, and arms trade. Okay, so finding of the report is that the illegal wildlife trade is estimated to generate revenue up to 23 billion. जो हमने previously जो मैंने यहाँ पे बताया था आपको FATF के regarding already हमने एक previous news यहाँ पे cover किए थे. So उसके ये कुछ findings है. So please go through these findings and उसके concerns भी आपको दिया है. यहाँ पे FATF found jurisdiction often did not have the required knowledge, legislative basis and resources to access the combat that threat poses by the funds generated through the trade. So the report noted that in 2012 India amended the Prevention of Money Laundering Act, removing a valuable threshold of 30 lakh and above. So it was earlier applicable to the wildlife trade predicts. Okay, so there is an increasing international concern that crime could lead to the more zoonotic disease. So ये एक यहाँ पे important concern था. So FATF के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे आपको पता होना चाहिए exactly what it is. So Financial Action Task Force on Money Laundering, FATF, उसके लिए पहले start हुआ था. बाद में इसमें अभी जो trade related to the animals वहां पे इंक्लूड किया है, बट इट वॉज स्टार्टेड फॉर द मनी लॉन्ड्रिंग एंड बाय इट्स फ्रेंच नेम आल्सो. यहाँ पे और एक नाम है उसका गैफी, जिसको और भी एक नाम है FATF को, दैट इज ग्रुप द एक्शन फाइनेंसियर. तो ये फ्रेंच नाम है, सो इसको फ्रेंच में गैफी भी कहा जाता है FATF को. एंड इट इज एन इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेड इन 1989 ऑन द इनिशिएटिव ऑफ G7 टू डेवलप द पॉलिसीज टू कॉम्बैट मनी लॉन्ड्रिंग. सो एज ऑफ जून 19 देयर आर 37 मेंबर्स कंट्रीज of FATF and India is the also member of the FATF. So ये भी आपको याद रखना है. The FATF secretary is located at the OECD headquarters in Paris. In 2001, its mandate was expanded to include terrorism financing, and since 2000, FATF has maintained the FATF blacklist, formally called the Call for Action, and the FATF grey list, means formally called the other monitored jurisdiction. Okay, so exactly, देखो FATF 1989 में found हुआ है and उसके purpose to combat money laundering and terrorism financing, ये purpose important होगा and it is the intergovernmental organization and उसका headquarter Paris में. So ये कुछ important and membership कितना है देखो 39 के आसपास है. So उसके president है Xi Jinping Liu. ठीक है, so ये उसके president है. So it is all about the all news from the 20th to 30 June. So we will cover the next news from the 1st of May to the 10th of May on the 11th of the May, 11th of the July. Sorry, we will cover next news means July ke jo news okay from 1st July to the 10th July, wo hum 11th ya 12th ko publish karenge. Okay, thank you.